Good morning everyone and welcome to the class. We are doing the revision of the chapter legislature, and under this chapter we have discussed the composition of Rajya Sabha. In the previous class we have seen that the members of the Rajya Sabha are indirectly elected by the members of the legislative assembly, elected members of the legislative assembly of their respective states. And we have also seen that in Rajya Sabha there are some nominated members also. The number of these nominated members is 12, and nominated means they are not elected. They are nominated by the president, and the president nominates these members among those persons who have made their mark in the field of literature, science, art, social service. So these are the criteria on the basis of which this nomination of the members of Rajya Sabha is done. We have completed our discussion of Rajya Sabha, and now we move to Lok Sabha, which is, we all know, it is the representative body of the people. As the name suggests, this is Lok Sabha. Lok Sabha is also known as the lower house of the parliament. It is lower house because if we see the status of the individual and the state, the status of individual is lower than the state. That is why the representative body of the states is called Rajya Sabha. It is the upper house, and the Lok Sabha, which is the representative body of the common people, is the lower house. And it is also known as first chamber. Rajya Sabha is known as second chamber. It is known as first chamber. It is first chamber because it is directly elected by the people, and because of this direct election by the people, the Lok Sabha is having some more powers than the Rajya Sabha, which we will discuss later on. And that is the reason that it is called first chamber and Rajya Sabha is called second chamber. Okay, so now you must understand that is very easy to understand ki how the members of the Lok Sabha are elected. They are, in order to elect the members of the Rajya Sabha, what is done, that the whole country, the entire country is divided into territorial constituencies. Territorial constituencies, it is simple ki different small territories mein puri country ko divide kar diya jata hai, and these small territories are known as constituencies. Okay, पूरी की पूरी कंट्री को डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंसीज में बांट दिया जाता है. हियर इन केस ऑफ द लोकसभा इलेक्शन व्हाट इज डन कि जितने भी लोकसभा में मेंबर होते हैं, हमारी एट प्रेजेंट वी हैव 543 मेंबर्स इन द लोकसभा. ठीक है, मैं अभी हमारे लोकसभा में 543 मेंबर्स हैं. सो इन ऑर्डर टू इलेक्ट दीज 543 मेंबर्स, व्हाट इज डन, व्हाट इज डन, the whole country, the entire country is divided into 543 territorial parts. ठीक है, 543 areas में हम पूरी country को divide कर देते हैं. And these areas which are divided in order to get these 543 seats, it is called constituency. इसी को हम constituency कह रहे हैं, जो पूरी country को हम लोकसभा के मेंबर्स को इलेक्ट करने के लिए जो डिफरेंट पार्ट्स में बांटते हैं, उसी को हम कॉन्स्टिट्यूएंसी कहते हैं. एंड नाउ वी विल सी ये जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवीजन हो रहा है पूरी कंट्री का, वो किस बेसिस पे हो रहा है. दैट इज अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन. पॉपुलेशन के बेसिस पे ये डिवीजन होता है, एंड इट इज ऐसी कोशिश की जाती है, इट इज जो हमारी डिलिमिटेशन कमिटी होती है, कमीशन होती है, वो इस बात का ध्यान रखती है कि जो भी जितने भी कंस्टिट्यूएंसीज बने कंट्री में, उनका पॉपुलेशन रफली इक्वल हो.
that cannot be completely equal, roughly equal hona chahiye. And that is the reason ki we find those areas which have lesser population are bigger constituencies. और जहाँ पर ज़्यादा पॉपुलेशन है वो छोटे कंस्टिट्यूएंसीज होते हैं. लाइक लद्दाख जो है वो हमारी कंट्री का सबसे बड़ा कंस्टिट्यूएंसी है. क्यों? क्योंकि वहाँ पर पॉपुलेशन बहुत ही कम है ड्यू टू हार्स क्लाइमेटिक कंडीशंस. तो ये जो कंस्टिट्यूएंसी का फॉर्मेशन होता है, डिवीज़न होता है, दैट इज़ डन अकॉर्डिंग टू पॉपुलेशन. इस बात की के अकॉर्डिंगली होता है कि पॉपुलेशन रफली इक्वल होना चाहिए हर कंस्टिट्यूएंसी का. ओके, देन ओनली जो हमारी रिप्रेजेंटेटिव बॉडी बन रही है वो ट्रूली रिप्रेजेंटेटिव तभी होगी. सपोज अगर हमारी कंस्टिट्यूएंसीज में बहुत ज़्यादा वेरिएशन उनकी पॉपुलेशन में, तो फिर दैट उस कंस्टिट्यूएंसी से जो इलेक्ट होके आएंगे रिप्रेजेंटेटिव, दे विल नॉट ट्रूली रिप्रेजेंट द पीपल. तो ट्रू रिप्रेजेंटेशन के लिए ये डिविजन ऑफ कंस्टिट्यूएंसी इज डन ऑन द बेसिस ऑफ पॉपुलेशन. एंड वट वी फाइंड कि हर कंस्टिट्यूएंसी से, ईच कंस्टिट्यूएंसी से एक जो है वो रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट होके आता है. हर कंस्टिट्यूएंसी में इलेक्शंस जब होते हैं तो डिफरेंट पार्टीज होती हैं. हर पार्टी जो होती है वो अपने अपने कैंडिडेट्स को कंटेस्ट कराती है हर कंस्टिट्यूएंसी से इलेक्शन. और कुछ इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स भी होते हैं. इंडिपेंडेंट कौन होते हैं? दोज कैंडिडेट्स हु आर नॉट अ मेंबर ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी. वो इंडिपेंडेंटली अपने दम पे वो इलेक्शन लड़ते हैं. दे आर नॉट पार्ट ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी. तो किसी भी कंस्टिट्यूएंसी में जब इलेक्शन हो रही होती है तो बहुत सारे कैंडिडेट्स जो हैं वो इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं. ठीक है, अब जो इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं उनको उस कंस्टिट्यूएंसी में रहने वाले लोग उनको वोट देते हैं. दे एक्सरसाइज देयर right to vote. And here we find universal adult suffrage. This universal adult suffrage, ये जो universal adult suffrage हम देख रहे हैं, ये we are aware of this concept कि in our original constitution 21 years age was decided that any person who is any Indian citizen who is 21 years old or above 21 year, he or she must have this right to vote. But after that in the year 1989 kya hua ki ye jo hamara adult suffrage tha usko uske liye jo age tha 21 se wo niche karke 18 pe kar diya gaya. To aaj ke date mein जो भी 18 साल या 18 साल से ज़्यादा उम्र के सिटीजन्स, इंडियन सिटीजन्स हैं, दे हैव दिस राइट टू वोट. और इसी को हम कहते हैं कि दिस इज द यूनिवर्सल एडल्ट सफ्रेज, जिसमें कि हर किसी को राइट टू वोट है और हर किसी के वोट का जो वैल्यू है दैट इज सेम. वोट की वैल्यू कम नहीं है कि किसी की ज़्यादा वैल्यू होती है वोट की, किसी की कम वैल्यू होती है. ओके, और इन दिस रिगार्ड यू मस्ट अंडरस्टैंड द इम्पॉर्टेंस ऑफ यूनिवर्सल एडल्ट सफ्रेज विच वॉज प्रोवाइडेड विच इज अ वेरी इम्पॉर्टेंट एलिमेंट ऑफ अ डेमोक्रेसी. वन पर्सन वन वोट वन वैल्यू, है ना. एंड इन दिस रिगार्ड यू मस्ट रिमेंबर वन थिंग मोर दैट द मैक्सिमम स्ट्रेंथ ऑफ आर लोकसभा इज 550. ठीक है, जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ हमारा डिसाइड किया गया है वो 550 है. और एट प्रेजेंट वी हैव दिस 543 मेंबर्स इन द लोकसभा. अदर देन दीज 543 मेंबर्स देयर कैन आल्सो बी टू मेंबर्स फ्रॉम एंग्लो इंडियन कम्युनिटी इफ द प्रेसिडेंट फील्स दैट द कम्युनिटी इज नॉट प्रॉपरली रिप्रेजेंटेड इन द लोकसभा. सो इन दैट सिचुएशन द प्रेसिडेंट हैज द पावर टू नॉमिनेट two people from Anglo-Indian community. And in that situation, the total membership अभी जो है 543 है. अगर वो दो nominate होते हैं तो वो 545 हो जाएगी. और ये जो 550 maximum हम देख रहे हैं, इट ये जो है आज के समय में ये यही है from the census of 1971 के census के accordingly इसको decide किया गया. उसके बाद से इसमें change नहीं आया है. ठीक है, and now we will see
the tenure of the Lok Sabha. Tenure of the Lok Sabha is, we all know, though it is elected for 5 years, but it is not fixed. The term is not fixed ki ek bar election ho gaya to wo 5 year ke baad hi election hoga. Its tenure is, though we can say the tenure is of 5 years, but it is not fixed. Ye bilkul, when we were discussing the executive, we have seen the discretionary power of the president, and in that we have seen aise situations aate hain jisme ki the Lok Sabha is not able to complete its term of 5 years. Kai baar 5 year complete hone ke pehle hi jo prime minister hain wo agar advice karte hain president ko ki house ko dissolve kar dena chahiye, to prime minister jo president prime minister ke advice ko mante hue house ko dissolve kar sakte hain. एंड वी नो कि प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस को मानना प्रेसिडेंट के लिए कंपलसरी नहीं है, बट अगर सेकेंड टाइम देती है तो वो कंपलसरी हो जाता है ना. तो अगर प्राइम मिनिस्टर रिकमेंड करे डिसॉल्यूशन ऑफ द हाउस का, तो हाउस डिसॉल्व हो जाती है बिफोर 5 ईयर्स. ऐसे सिचुएशंस आए हैं हमारी कंट्री में जबकि प्रेसिडेंट ने 5 साल पूरा होने, प्राइम मिनिस्टर ने 5 साल पूरा होने के पहले ही प्रेसिडेंट को रेकमेंड करके हाउस को डिसॉल्व करा दिया. जैसे कि इंदिरा गांधी ने 1970 में किया था, जो 1970 के फरवरी में इलेक्शन हुआ था, वो मिड टर्म, उसको हम मिड टर्म इलेक्शन कहते हैं, जब टर्म पूरा नहीं हो पाया, टर्म के पहले ही हाउस डिसॉल्व हो गया और इलेक्शन होना पड़ा. या फिर ऐसे भी सिचुएशंस हो सकते हैं लाइक किसी कोलिशन की पार्टी, कोलिशन की गवर्नमेंट है, और उस कोलिशन के अंदर क्या हुआ कि गवर्नमेंट चल रही थी, बट ड्यू टू सम रीजन, ड्यू टू सम इश्यूज, क्या हुआ कि जो कंस्टिट्यूएंट पार्टी थी कोलिशन की, वो उसने एक पार्टी ने सपोर्ट करना बंद कर दिया, तो क्या हुआ गवर्नमेंट जो है माइनॉरिटी में आ गई, फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस उसके अगेंस्ट आ गया, तो क्या हो गई कि गवर्नमेंट, माइनॉरिटी गवर्नमेंट विल फॉल, एंड इन दैट सिचुएशन ऑल्सो ये मिड टर्म पोल के लिए जा सकते हैं अगर कोई और गवर्नमेंट फॉर्म करने के कंडीशन में नहीं है. तो हम कहेंगे कि दो इट इज इलेक्टेड फॉर अ टर्म ऑफ 5 ईयर, बट दिस टर्म इज नॉट फिक्स्ड, वो 5 ईयर के पहले भी वो डिसॉल्व हो सकती है. ओके और इसमें हम ये भी देखेंगे कि जो हमारे स्टेट लेवल की गवर्नमेंट है, दैट इज जो कि स्टेट लेवल की जो गवर्नमेंट है, उसके अंदर भी इसी तरह के बाई कैमरल या यूनिकैमरल भी हो सकता है स्टेट लेवल पे, हमने डिस्कस किया था. तो बट एक जो यूनिकैमरल अगर लेजिस्लेचर तो होना ही होना है हर स्टेट में, एक हाउस तो हर स्टेट के पार्लियामेंट में होना ही होना है, एंड वो जो हाउस है जो कि कंपलसरी है हर स्टेट में, दैट इज नोन एज स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली. ये जो स्टेट लेवल की हम बात कर रहे हैं, इसमें स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली हर स्टेट में होती है. और ये जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, इट इज जस्ट लाइक लोकसभा, जैसे हमारे यूनियन लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे लोकसभा है, उसी तरह से स्टेट लेवल पे ये स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती है. और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन के लिए भी क्या होता है कि पूरी की पूरी स्टेट को कंस्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया जाता है, और हर कंस्टिट्यूएंसी से जो एक मेंबर जो है वो चुन करके आता है लेजिस्लेटिव असेंबली में. तो लेजिस्लेटिव असेंबली इज अ रिप्रेजेंटेटिव बॉडी ऑफ द पीपल ऑफ अ पर्टिकुलर स्टेट, और इनका भी वही डायरेक्ट इलेक्शन है, पीपल टेक पार्ट इन द इलेक्शन, इनके लिए भी वही यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज जो है उसको अडॉप्ट किया गया है, और जो कैंडिडेट्स होते हैं वो कंटेस्ट करते हैं इलेक्शन, जिसको सबसे ज्यादा वोट मिलती है वो इलेक्टेड हो जाता है, वो ही बिकम्स द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पीपल, ही बिकम्स द MLA, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, इसी को हम MLA कहते हैं, ये जो है ना लेजिस्लेटिव असेंबली उसका मेंबर वो बन गया. ठीक है, तो
ये और एमपी जो हम कहते हैं वो क्या होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, चाहे तो लोकसभा के या राज्यसभा के जिसके भी मेंबर हों, दे आर कॉल्ड एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। तो दिस इज अबाउट योर लोकसभा एंड राज्यसभा। इसका हमने कंपोजिशन देखा है, यू मस्ट अंडरस्टैंड द टर्म्स कंपोजिशन। ओके, सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कंपोजिशन? कंपोजिशन इज हाउ इट इज कंपोज्ड ऑफ, कैसे बना है ये, है ना। तो अभी हमने जो भी डिस्कस किया राज्यसभा के बारे में, लोकसभा के बारे में, इसके कंपोजिशन को ही हमने डिस्कस किया है कि वो कैसे उसका फॉर्मेशन हुआ है, कैसे वो बनी है। ठीक है, अब नाउ वी विल डिस्कस द फंक्शंस ऑफ द पार्लियामेंट। Here you must understand we are discussing the functions of the parliament. After this discussion, we will discuss separately the powers of the Rajya Sabha, the powers of the Lok Sabha. यहाँ पर जो हम अभी discuss करने जा रहे हैं वो as a whole parliament के function को देख रहे हैं, and it is very important to understand, there should not be any kind of confusion कि हम क्या पढ़ रहे हैं। हम पढ़ रहे हैं फंक्शंस ऑफ पार्लियामेंट। ठीक है, अब पार्लियामेंट एज अ होल, दोनों हाउस हमारी है पार्लियामेंट में, एंड वन मोर थिंग इज देयर कि जब हम कह रहे हैं कि यूनियन पार्लियामेंट की जो हम बात कर रहे हैं उसके अंदर क्या क्या मेन जो उसके कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स हैं, इट मस्ट बी क्लियर। सो वी आर टॉकिंग अबाउट यूनियन legislature, and what we find is union legislature के अंदर कौन कौन से units हैं, कौन कौन से इसके इसको बनाने वाले, compose करने वाले units हैं। So first is we can say Lok Sabha, then Rajya Sabha and then President is also a part of union legislature. We have seen President is the head of the executive, formal head of the executive. So President jo hai ek taraf, on the one hand he is the formal head of the executive, and he is also a part of the union legislature. Now the question is why the President is considered as a part of the legislature, और why क्यों प्रेसिडेंट को लेजिस्लेचर का एक पार्ट माना जाता है, है ना। तो इसमें हमारा आंसर क्या होगा, क्यों प्रेसिडेंट पार्लियामेंट का एक पार्ट है, क्यों प्रेसिडेंट को लेजिस्लेचर का एक पार्ट बनाया गया है, किस बेसिस पे हम कह सकते हैं? वो इसलिए होता है कि when we will discuss the law making process, we will see it, कोई भी लॉ कैसे, कोई भी बिल कैसे लॉ बनता है। जब बिल जो है एक हाउस में जाती है, किसी भी हाउस में जा सकती है, एक हाउस से जाकर के वो दूसरी हाउस में जाती है, मान लो सपोज एक हाउस ने उसको मेजोरिटी से पास कर दिया, देन इट गोज टू सेकेंड हाउस, सेकेंड हाउस ने भी उसको मेजोरिटी से पास कर दिया बिल को, नाउ इट गोज टू द प्रेसिडेंट। अगर प्रेसिडेंट उस पर साइन करते हैं तभी वो क्या हो जाएगा, वो एक्ट बनता है बिल, अदरवाइज वो बिल जो है एक्ट नहीं बनता। वी हैव डिस्कस्ड दिस इन द डिस्क्रिशनरी पावर ऑफ द प्रेसिडेंट, है ना। हमने देखा था कि किस तरह से प्रेसिडेंट जो है वो हमारे डिस्क्रिशनरी पावर को यूज करते हैं इन दिस रिगार्ड, जब वो कोई भी बिल उनके पास आता है सिग्नेचर के लिए तो उनके सिग्नेचर के बिना बिल जो है वो एक्ट नहीं बन सकता है। तो प्रेसिडेंट प्लेज एन अ वाइटल रोल in the law making process of the country, and that is the reason he is considered as a part of the union legislature. Okay, ye question important question banta hai ki president kyun union legislature ka part hai, that is the reason. Okay, so now we will discuss the humne composition ka complete hamara ho gaya hai, ab hum dekhenge ki parliament ka function kya hai as a whole. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी ऑल नो कि पार्लियामेंट हैज लेजिस्लेटिव फंक्शन, पार्लियामेंट जो है वो लॉ मेकिंग काम जो है दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, दैट इज द चीफ फंक्शन
of पार्लियामेंट बिकॉज इट इज द चीफ लॉ मेकिंग बॉडी है ना. तो पार्लियामेंट जो है वो लॉ बनाती है. बट हियर यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट द पार्लियामेंट इज नॉट हैविंग रियल पावर इन दिस लॉ मेकिंग प्रोसेस. व्हाई इट इज सो? Why the parliament is not having the real power regarding this lawmaking? जो lawmaking का जो power हम कह रहे हैं कि उसका chief function है, but still what we find कि parliament is not the it is it's not कि it is only through the parliament, it is only it has the complete authority over the law making process. It actually what we find it merely approves legislation. Why is it so? क्यों ऐसा होता है कि इसको इसका काम सिर्फ approval का रह गया है? Approval से ज़्यादा कोई काम इसका नहीं रह गया है law making function में. What is the reason behind this decline? We can say it declining पावर ऑफ पार्लियामेंट. क्यों पावर डिक्लाइन हो रहा है पार्लियामेंट का? हियर यू मस्ट अंडरस्टैंड कि जो भी बिल की ड्राफ्टिंग होती है, जैसे सबसे पहले क्या होता है लॉ मेकिंग प्रोसेस में, वी आर गोइंग टू डिस्कस दिस लॉ मेकिंग प्रोसेस इन डिटेल अंडर अनदर सब टॉपिक. यहाँ पर यू जस्ट हैव टू अंडरस्टैंड कि पार्लियामेंट क्या फंक्शन करती है रिगार्डिंग लॉ मेकिंग प्रोसेस. तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि कोई भी जब लॉ बनने का जो स्टार्टिंग होता है प्रोसेस, उसमें बिल एक बनती है. बिल क्या हुआ, एक ड्राफ्टिंग होती है. जो लॉ बनने जा रहा है उसके बारे में एक ड्राफ्टिंग हो गई, उसको एक रिटन फॉर्म दिया जाता है. तो ये जो सबसे पहले जो ड्राफ्टिंग हो रही है बिल की, वो कौन करता है? द ड्राफ्टिंग इज डन बाय द ब्यूरोक्रेट्स. जो हमारे ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, जिनके बारे में हमने पढ़ा था, जो कि हमारे परमानेंट एग्जीक्यूटिव हैं, वो परमानेंट एग्जीक्यूटिव ही ड्राफ्टिंग करते हैं बिल्स की. अब बिल ड्राफ्ट कर लिया इन्होंने ब्यूरोक्रेट्स ने, कैसे वो बिल ड्राफ्ट करते हैं? ये नहीं कि वो अपने मन से करेंगे. दे आर नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ सच पावर. वो तो दे वर्क अंडर द मिनिस्ट्री, है ना. तो जिस किसी भी मिनिस्ट्री से रिलेटेड कोई भी बिल आना है, उस बिल की ड्राफ्टिंग जो होती है वो कौन करते हैं? उस बिल की ड्राफ्टिंग जो होती है वो ब्यूरोक्रेट्स करते हैं अंडर द सुपरविजन ऑफ द कंसर्न मिनिस्ट्री. जिस अगर मान लो एजुकेशन से रिलेटेड कोई लॉ आना ही है, तो जो एजुकेशन मिनिस्टर है उनके सुपरविजन में जो ब्यूरोक्रेट्स होंगे वो बिल की ड्राफ्टिंग करेंगे. तो द पार्लियामेंट हैज नो रोल टू प्ले इन ड्राफ्टिंग ऑफ द बिल, फर्स्ट ऑफ ऑल. ठीक है, हम क्यों कह रहे हैं कि पार्लियामेंट इज नॉट प्लेइंग चीफ रोल इन दिस लॉ मेकिंग प्रोसेस? क्योंकि एक पहली चीज तो हमने देखी कि ड्राफ्टिंग ही जो है वो ब्यूरोक्रेट्स कर रहे हैं अंडर द सुपरविजन ऑफ मिनिस्टर. और उसके बाद उस जो ड्राफ्टिंग हो रही है बिल में, उसमें क्या क्या कंटेंट होना है, क्या चीजें उसमें आनी है, उसकी टाइमिंग क्या होनी है, ये सारी चीजें जो है वो कैबिनेट डिसाइड करती है. नथिंग इज डिसाइडेड बाय द पार्लियामेंट. ठीक है, एवरीथिंग इज डिसाइडेड बाय द कैबिनेट. द कंटेंट ऑफ द बिल, द टाइमिंग ऑफ द बिल. ओके, एंड नाउ वी सी कि अगर पार्लियामेंट में कोई भी बिल आ रही है और अगर उसको गवर्नमेंट की तरफ से वो आ रही है, देन ओनली दैट बिल कैन बी पास्ड. अदरवाइज वो बिल जो है वो इंट्रोड्यूस तो हो जाएगा. अगर उसको गवर्नमेंट का सपोर्ट नहीं है किसी बिल को, तो दैट बिल कैन बी इंट्रोड्यूस्ड इन द पार्लियामेंट, बट इट हैव नो चांस ऑफ बीइंग पास्ड इफ द गवर्नमेंट इज नॉट सपोर्टिंग दैट बिल. अगर गवर्नमेंट उस बिल को सपोर्ट करेगी तभी वो पास होगा, अदरवाइज वो बिल पास नहीं होगा. क्यों? What is the reason behind it? Because government जो है उसको majority का support मिला हुआ है लोकसभा में. तो अगर majority is with the government, if the majority of the members in the Lok Sabha are with the government, then how can we think of a bill which can be passed without the support of the government?
क्योंकि अगर गवर्नमेंट सपोर्ट करेगी तभी मेजोरिटी का सपोर्ट मिलेगा, अगर मेजोरिटी का सपोर्ट मिलेगा तभी वो बिल पास होगा, इजंट इट? तो ये जो हम कह रहे हैं कि लॉ मेकिंग पावर बहुत ही एक्सटेंसिव इम्पॉर्टेंट पावर है पार्लियामेंट का, एक्चुअली इट्स नॉट लाइक दैट. एक्चुअली पार्लियामेंट जो है वो सिर्फ अप्रूवल का काम उसका बचा रह गया है, अप्रूवल से ज्यादा वो कुछ भी नहीं कर पा रही है. बिल की ड्राफ्टिंग ब्यूरोक्रेट्स कर रहे हैं अंडर द सुपरविजन ऑफ द मिनिस्ट्री. जो भी बिल आ रहा है पार्लियामेंट में वो तभी पास होगा जबकि गवर्नमेंट उसको सपोर्ट करेगी. अगर गवर्नमेंट का सपोर्ट नहीं है तो बिल कैन बी इंट्रोड्यूस्ड बट इट कैन नॉट बी पास्ड. ओके, तो ये जो चीजें हैं वो हम देखते हैं कि इसकी लॉ मेकिंग पावर के अंदर वी हैव टू डिस्कस दिस. यस, ये चीफ लॉ मेकिंग बॉडी है, इसका यही काम है, लेकिन इसके जो पावर्स हैं वो डिक्लाइन पे जा रहे हैं क्योंकि जो कैबिनेट है वो ये हमने वी हैव डिस्कस दिस इन द स्टार्टिंग ऑफ द चैप्टर ऑल्सो कि आज के समय में जो कैबिनेट है वो ऑल पावरफुल बन गई है. और जो जिसको हम पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं, एक्चुअली उसमें पार्लियामेंट का रोल जो है वो बहुत ही मिनिमल होता जा रहा है, डिक्लाइनिंग होता जा रहा है. तो यही वो चीज है जहां पर हम देख रहे हैं कि पार्लियामेंट के पावर में काफी कह सकते हैं कि कमी आ गई है. ठीक है, तो ये इसका फर्स्ट हमने लॉ मेकिंग को डिस्कस किया एंड देन वी विल सी कंट्रोल ऑफ एग्जीक्यूटिव. Now, this law-making process is going to be taught in a separate subtopic. तो वो फिर से हम लोग उसको पूरा का पूरा process discuss करेंगे, कैसे वो first house में किसी भी house में introduce होता है, then उस पर बहस होती है, first reading, second reading, third reading, then वो वहां से pass होती है. We will discuss this in the later part of the chapter, okay? And now we come to this control of executive. एग्जीक्यूटिव का जो एग्जीक्यूटिव पर कंट्रोल, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पावर ऑफ द पार्लियामेंट. क्योंकि अगर हम देखें कि एग्जीक्यूटिव जो है उसके एक्सटेंसिव पावर्स होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर के पास, हमारे कैबिनेट मिनिस्टर्स के पास, दे आर हैविंग एक्सटेंसिव पावर्स. तो इन दिस सिचुएशन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि उनके पावर को लिमिट किया जाए, क्योंकि अगर उनके पावर को लिमिट नहीं किया जाता है तो दे कैन misuse their power and which will go against the spirit of democracy. तो अगर हमें हम चाहते हैं कि हमारी जो executive है वो accountable रहे, वो executive जो है वो responsible रहे towards the need of the people, towards the demands of the people, तो ये बहुत important हो जाता है कि parliament उस पर control exercise करे. और ये हमारी parliament को का ये बहुत ही important power है कि it controls the executive. There are various ways through which the parliament, the both the houses, the Rajya Sabha and the Lok Sabha, they control the executive. और इसमें हम देखेंगे question hour होते हैं, zero hour होते हैं, half an hour motion होता है, so many different tools are there in the hands of the parliament in order to control the executive. So this control of executive, this is also this will also be discussed later in detail. ये पूरे अभी हम लोग सिर्फ पार्लियामेंट के फंक्शंस के अंदर ये सारे पॉइंट्स को डिस्कस कर रहे हैं. नाउ द थर्ड फंक्शन ऑफ द पार्लियामेंट, दैट इज फाइनेंशियल कंट्रोल. This is a very important function of parliament because what we find कि जो हमारी government है, जो executive है, that spends a lot of money on various matters because it has to do so many functions and it will not be able to do any function in the absence of money. तो money बहुत spend करती है हमारी government. अब ये जो government money खर्च करती है, पैसे खर्च करती है, where does this money come from? कहाँ से ये पैसे आते हैं? The main source of this income of the government is taxation, है ना? Government people लोगों पे tax लगाती है, हम tax pay करते हैं और तब जा करके ये सारी चीजें जो होती हैं वो government को पैसा earn करती है और फिर वो
हम पे ही खर्च करती है ना। तो ये एक सिस्टम जो है वो हमारे यहाँ हमारे आज मॉडर्न टाइम में हर जगह यही सिस्टम है कि गवर्नमेंट टैक्सेशन के थ्रू अपनी इनकम बनाती है एंड देन वो स्पेंड करती है ना। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि वी हैव अ डेमोक्रेसी, और डेमोक्रेसी के अंदर क्या होता है कि पीपल आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, कॉमन पीपल आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, पीपल आर द अल्टीमेट अथॉरिटी है ना। जो अल्टीमेट सॉवरेनिटी है, अल्टीमेट अथॉरिटी है, दैट लाइज विद द पीपल। तो यहाँ क्या देख रहे हैं, जो गवर्नमेंट के को टैक्स लगाने का जो पावर दिया गया है वो अनलिमिटेड पावर नहीं है, वो लिमिटेड है, बहुत ज़्यादा कंट्रोल्ड पावर है। और गवर्नमेंट के इस पावर पे अगर हम देखें तो कंट्रोल कहाँ से आता है, ये कंट्रोल आता है लेजिस्लेचर से। लेजिस्लेचर कंट्रोल्स टैक्सेशन एंड द वे इन विच द मनी इज यूज बाय द गवर्नमेंट, दैट इज ऑल्सो कंट्रोल्ड बाय द लेजिस्लेचर। क्योंकि लेजिस्लेचर जो होती है वो क्या है, दैट इज द रिप्रेजेंटेटिव बॉडी ऑफ द पीपल, लोगों की वो रिप्रेजेंटेटिव हाउस है। तो अगर हम कहेंगे कि पैसा हमारा है, टैक्स जो ले रही है गवर्नमेंट वो हमसे पैसे ले रही है और फिर वो उसको खर्च करना है, तो जब पैसा जिसका होता है कंट्रोल भी उसका होना चाहिए, है ना। तो हम जब हमने अपने पैसे गवर्नमेंट को दिए हैं टैक्स के फॉर्म में, तो हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव्स वहाँ पे पहुँचे हुए हैं यूनियन लेजिस्लेचर में, जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव पहुँचे हुए हैं, दे आर देयर टू कंट्रोल द स्पेंडिंग बाय द गवर्नमेंट। वो वहाँ पे इसलिए हैं ताकि गवर्नमेंट जो है वो खर्च करे, तो उस खर्च पर एक कंट्रोल बना के रखना है, पता होना चाहिए कि आप किस मुद्दे पर खर्च कर रहे हैं, कितना खर्च कर रहे हैं, पूरी अकाउंटिंग जो होती है वो इनको ये मांगते हैं लेजिस्लेचर। तो ये लेजिस्लेचर का कंप्लीट फाइनेंशियल कंट्रोल जो है वो हमें देखने को मिलता है।